ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇ, ਸੀਐਮ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਧਾਇਕ ਸੀ ਜੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਮੇਟੀ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀ ਗੱਲ ਕਹੀ? ਦੇਖੋ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਨ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ। ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਵੇਲੇ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਸਾਡੀ ਕਿਉਂਕਿ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹਾਈ ਪਾਵਰ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਕੋਈ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆਫ ਓਪੀਨੀਅਨ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਰੰਜਿਸ਼ ਹੈ, ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਕਮੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪੋ ਆਪਣੀਆਂ ਰਾਇਆਂ ਦੇ ਦਈਏ। ਹਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੈਲਿਊਏਬਲ ਰਾਈਟ ਰੱਖਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ। ਸੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਵਾਪਸ ਸੁਬਹ ਗਈ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਈ, ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ, ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਲੜਾਈ ਵਰਕਰਾਂ ਦੀ, ਲੀਡਰਾਂ ਦੀ, ਗਰੁੱਪਾਂ ਦੀ ਕਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋਊਗੀ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਂ ਡਰਾਈ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆਫ ਓਪੀਨੀਅਨ। ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇਗੇ। ਲੜਾਈ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਝਗੜਾ ਕਰਕੇ ਕਿ ਜਾਂ ਆਰ ਜਾਂ ਪਾਰ ਜਾਂ ਛੱਡ ਕੇ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਲਾਨਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ, ਧਮਕਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ, ਦਸ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਣ ਕੇ ਛੱਡ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਰਾਇ ਰੱਖਣ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖਣ ਗਈ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਤੀ ਰਾਇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੁਛ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਗੁੱਸੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਚਿੰਤਤ ਨੇ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਨੇੜੇ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਹੀ ਚਿੰਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਹੈ, ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਕੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਨੂੰ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਇਹ ਚਿੰਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਫਿਰਕਾ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ ਮੋਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਹੱਥ ਕੰਡੇ ਵਰਤਣੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਕਿਵੇਂ ਜਿਤਾਉਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਚਿੰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਮ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਗਏ 4 ਸਾਲ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੋਏ। ਇਹ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਾਡੀ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ, ਯੰਗ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹੈ, ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੀਨੀਅਰ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਅਤੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਨੀਅਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਯੰਗਸਟਰ ਨੇ, ਨੀਅਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਐਨਰਜੈਟਿਕ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫਾਸਟ ਮੂਵ ਜਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 3-4 ਦਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਸੀ ਜਾਂ ਰੰਜਿਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਉਸ ਉੱਤੇ ਸਵਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਉਹ 3-4 ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵੀ ਬੜੀ ਸਾਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇਖਿਆ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਕੇ ਵੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ 100% ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੀ, ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਗਲਤ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਰੀਜ਼ਨ ਹਰ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਆਜੂਗਾ 4 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ? ਤੁਸੀਂ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਆਊਗਾ। ਅੱਜ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਤੱਕ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਦਫ਼ਤਰ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਇਆ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਇਆ, ਕਿਸੇ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਿਓਰਿਟੀ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਫਸਟ ਸੈਕਟਰੀ ਆ ਗਏ ਇੱਥੇ, ਸੈਕਿੰਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀਆਂ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਆਈਆਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣੀਆਂ, ਸਾਡੀ ਪਹਿਲ ਸੀ, ਸਾਡੇ 2 ਸਾਲ ਖਰਾਬ ਹੋਏ ਨੇ। ਅਫਸਰਾਂ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ, ਅਸੀਂ ਜੋ 60 ਵਿਧਾਇਕ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਫਸਰਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਾਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਫਾਈਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਡਰੱਗਸ ਮੁੱਦਾ ਸੀ, ਬੇਅਦਬੀ ਮੁੱਦਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਰੋਨਾ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੁੱਦੇ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਇਹ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸੁਣੀ ਨਾ ਮੈਂ ਕਹੀ ਅਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਹੈ ਕਿ ਫਾਈਲਾਂ ਅਤੇ ਅਫਸਰ ਫਲਾਨਾ, ਇਹ ਇੰਟਰਨਲ ਮਾਮਲਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਾਰਾ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕੋਈ, ਤਾਂ ਉਹ ਦੇਸਿਜ਼ ਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਹੁੰਦੇ, ਪਾਰਟੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ, ਔਰ ਨੈਚੁਰਲੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹੱਲ ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਡੀ ਹਾਈ ਕਮਾਂਡ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਮਣੋ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਰੇ ਬੈਠ ਕੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਮੰਨਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਕਿ 100% ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ, ਆ 2 ਸਾਲ ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਖਰਾਬ ਕੀਤੇ, ਮੋਦੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਖਰਾਬ ਕੀਤੇ, ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੇ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸਿਰੇ ਉਹਨੇ ਨਾ ਚੜ ਸਕੇ, ਹੁਣ ਸਪੀਡ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ, ਹਾਲਾਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਆ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਨੰਬਰ 1 ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ, ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ 70% ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਅਜੇ 20-30% ਰਹਿੰਦੇ, ਜੇ ਆ 2 ਸਾਲ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਵੀ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜਾਣੇ ਸੀਗੇ, ਨੰਬਰ 1। ਨੰਬਰ 2, ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਉਸੇ 'ਤੇ ਆ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਹ ਭਾਜਪਾ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਤੰਗ ਹੋਇਆ ਨੇ, ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਹੋਇਆ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਈ ਆ,
देखो मैं यही कहनी है कि जो वादे किए गए उदो ये सिचुएशन नहीं सी जिहड़ियां साडे सामने आ रही नेगी जिहड़ियां साडियां प्रायोरिटीज बन गई जिहदे करके सारा काम डिले होएगा। तो असी भी अज भी साडे जिहड़े विधायक ने वह भी यही कहिंदे आ कि जे हुण थोड़ा मोटा करोना तो होया तां आपां तरीके बनाईए इस तरीके च भी किवें कम कीता जा सकदा है। जिहड़े बाकी तुसीं वादे करदे हो असीं सारयां दे विच ही मैं कह रही हां चाहे नशां दा उह गल नहीं कि अगे तां घर घर फिरदे सीगे जिवें अगे ना पिंडां दे विच बेचदे फिरदे हुंदे रेहड़ियां ते अगे तां ऐ फिरदा हुंदा नशा। अज किवें सख्त कानून बनाए हर चीज़ टाइम तां मंगदी है ना टाइम बनाए कानून बनाए सजावां कीतियां फड़े जाण वाले किन्ने फड़े गए कढ के अंकड़े देखो। ठीक है असीं अजे पूरी तरह खत्म नहीं कर सके मैं एग्री करदी हां वो पूरी तरह खत्म करने साडे बंदे भी चाहते हैं लोग भी चाहते असं भी चाहते हैं पर वो मैं रीज़न थोड़े दिते है कि इन रीज़न करके थोड़ी डिले हुई है ये पूरे हो गए। मैं तो कांग्रेस पार्टी ना खड़ी हाँ देखो मैं दस्या कि डिफरेंस ऑफ ओपीनियन उदो सी उत्ते दसते हल हो गए है अज भी डिफरेंस ओपीनियन जब बाय यू आर मिक्सिंग के जा सिंगल आउट के एक दो परसन की लड़ाई है सिद्धू वर्सेज कैप्टन बाय मैं यही कह रही हूँ नहीं प्रताप मैं नॉट ओनली के दूलू नॉट ओनली के प्रताप बाजवा नॉट ओनली के रजिंद्र कौर भट्टल अज ये सोचा साढ़े बहुत सारी साड़ी बड़ी पार्टी है कांग्रेस पार्टी जी है उही सारिया पार्टियां वड्डी है अकाली दल खिंड फुट गया आपकी जो सिचुएशन है थोड़े सामने हैगी उन्होंने है नहीं अकाली दल के बच्चों जे कई कुछ ने बखरिया पार्टियां बना के कि असी आने वाला फ्यूचर प्रोटेक्ट करिए वधिया मलाई छकते रहे राज बैठे रहे सरकारां करते रहे हुण धार्मिक तौर पर सानू अपना इंसाफ नहीं मिले हुण असी बाहर आ गए जो लोगों ने तीजे थां ते बिठाते साडी पार्टी वड्डी पार्टी है तो असी इह सारियां सिचुएशनां नू समझदे हुए यही कहिंदे कि धड़ा फलाना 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 धड़ा नहीं है टोटल पार्टी आ टोटल पार्टी नूं सारी नूं ही इस गल दा हैगा कि आ साडे जिहड़े साल खराब होए आ असी चिंतित हो के सारे सोचदे आ कि हुण किवें आपां करिए स्पीड अप करिए आप अपने देखो मैं इस उत्ते पता नहीं क्योंकि मैं रले हुए ने ना रले हुए तो मैंने कहा भट्टल बादल रले हुए ने सारे तुसी भी लाते थे पता नहीं की बनाती से टीम सारा मैच फ्रेंडली मैच बनाते फलाने बनाते सके ये गल्लां चलदियां रहिंदियां ने कई बार सरकारां दे विच मैं इस उत्ते कोई किंतु परंतु जां कमेंट नहीं करना चाहती। देखो जो जो सरकार कह रही है जो सरकार ने कहा है और मैं लगता है कि वो वाकई है कि कहें कि असं एकदम चक्के पा दिए जिम्मे पिछली बार पाया से बादलों की होया किसी एकदम फट के जेल च पाते कोई सज़ा नहीं हुई से उन्होंने पासे आ गए हो आके कि तुम कोर्ट के लिए सॉलिड केस जो कोई बनता है वो वास्ते सारिया करो तैयारियां ये अकाली दल ने जो सिस्टम बनाया जोरा सिंह कमीशन बनाया डिले होगी तो मुड़ के कोर्टा चले गए इधरों चले गए जिसे करके डिले होया लेकिन सज़ा हर हालत में देवे देव साड़ी सर। देखो कहें तो कोई आप कह नहीं सकते कौन कहें कि गल आप करते कहें मैं जवाब दे सकती हूँ जो तुम कहो भी आप फलाने बंद गल कही कहें जवाब तो यह तो बड़िया गल् कहते हैं पार्टी में पार्टी तो बहुत बड़ी पार्टी है बहुत बड़ी पार्टी होती है। देखो नवजोत सिंह सिद्धू यंगस्टर है साड़ी पार्टी का चंगा मैंबर है ये माँ बाप भी कांग्रेस ही रहे हैं टिकटा लड़ उत्ते इलेक्शन लड़े कांग्रेस उत्ते तो एनर्जैटिक है अच्छा चीज़ हैगा साड़ी पार्टी लिए बड़ी चंगे तरीके सारी साड़ी हाई कमांड असी पार्टी सारे समझते हैं कैप्टन साहब भी हम अपने बेटा की तरह समझते हैं लेकिन कदे कदे बाप बेटा जी झगड़ा हो जाता है भैन भरावान का भी होंदा रहा सारे आप समझते हैं किसी ना किसी थान पर परिवारों से भी हो जाते हैं निक्की मोटी गल पर असी सारे वो जिहड़ा हैगा की कहिंदा है उसकी बैठ के गल सीएम साहब ने तीन मीटिंगा हुई हैं लाजमी उत्थे गल की हू कर सकता है जो वे कोई अजय कमी पेशी रहेगी तो नैचुरली हाई कमांड ने मौका दिता कि दसो कितने कमी कर दी आके नवजोत सिद्धू ने भी कहा कि अभी पार्टी जितानी है। जे चोरी कहे मैं चोर न फड़ूंगा तो तुम वह आप ही जवाब देख लो पहली गल तो सुखबीर बादल यह कहता कि 25 साल राज रहेगा कितने राज इस करके दोषियों उदों तो फड़िया नहीं हूँ फड़ सकणगे दोषी तो फिर फड़न वाले जो फड़न वाले ही है ने अपने आप में जो कहें नहीं जो सारे कुछ फड़े तो उदे जाएंगे जिदे ये सारिया के राज होना राज अगे जोड़ा होया उ निरंकारियों का
अकाली दल के राज ही होया, जो मुड़ के आ बदया कतलेआम सरसा का अकालिया के राज ही होया, ये सारा कुछ अज भी इन्हों के राज ही होया। इन्हों राज क्यों होंगे देखो, मैं समझती हाँ कि बेअदबी मामला जिहड़ा हैगा असी इमोशनल तौर पर सारे ही जिहड़े हैगे पंजाब भी लोग भी असी भी उहदे विच कैप्टन साहब ने वाकई उत चकी है कि मैं करूँगा हल करूँगा आके, तो मैं भी उम्मीद करती हाँ, मैं भी उम्मीद करती हाँ। मैं यही गल तुहानूं पहलां कही है कि उदों जदों असीं इह मुद्दा लै के सारी कीती सी कि करांगे दूर, उदों आ करोना नहीं सीगा, दो साल दे खराब नहीं साडे कीते साढ़े अज नहीं। बाकी जिहड़े काम हैगे ने तुहानूं सारिआं नूं पता है कि सारे कामां जिहड़े मैं दस्सिआ कि अठ सत्त जिहड़े मुद्दे सी कहे सी उह सारे मुद्दे होए तां हैगे, लेकिन उहनां विच डिले होई है, इस मामले 'च भी डिले होई है, इहदे विच भी सारिआं थावां ते देख के कि आह पटाईए आह इनकुआइरी करिए इहदी रिपोर्ट आ जाए, साढ़ी दो सालां ने डिले कीती है। लेकिन इह बेअदबी मामला मैं भी जो उम्मीद करदी हाँ और मैं चाहुंदी भी हैगी हाँ कि ये सानू हर हालत में जो साडे कीते सी वादे उन्होंने सानू आ दो साल का गैप है वो स्पीड सानू तेज करके कढ़ना पौ तो करना पैना चाहिए। सारा बिल्कुल करोना का असर हैगा क्योंकि साड़ी प्रियोरिटी वो बन के कितों दवाई कितों लियाना कितने हस्पताल कितने, जे हुण मैं अपने प्लानिंग इतने किसी होर काम की करन लग जा मैं तो आह काम तो मेरे डिले होणगे होणगे ना, लेकिन ये भी सगो अज साडे बंदे भी कहिंदे आ कि अकालिया दे राज च इह रेता माफिया नशा माफिया शरेआम आए फिरदा हुंदा जिवें ना तुहाडे आ की आ जांदियां कदे कदे आहण आउंदी है आए फिरदे हुंदे सी पंजाब च, अज सानू तुसीं देखो आ के कि असीं वी सारे बैठे हां असीं वी कारोबार अपने करना चाहुंदे आ ते सानू अजे नहीं मौका मिलिया, वो साडे बंदे भी समझदे फील करदे हैगे आ, लेकिन फिर ड्यू टू दिस रीज़न मैं जिहड़ियां चीज़ां डिले होईआं ना सारियां दा रीज़न आ दो साल करोना ने खराब किए उन्होंने दिनी हाँ, तो कुछ ना कुछ कमी सातों रह सकती है। देखो सब तो पहला सुखपाल खहरा मैं ही शामिल किया, उत्थे दिल्ली में चल जाके मैं शामिल किया, मैं जिम्मे दस जंगस्टर में थोड़ी जी एनर्जी होंगी है ये थोड़े रैश चल जाते हैं, असं ये कहने होंगे जोश है थोड़े भी जोश के नाल थोड़ी जी होश रख लो, इस करके चाहते हैं कि जूनियर सीनियर का कॉम्बीनेशन चले, असी सारा वेलकम करांगे, साडी पार्टी जे आउंदे साडी पार्टी ने फैसला जे कीता है। देखो मैं जिवें दस्सिया कि साडी पार्टी नैशनल पार्टी है वड्डी पार्टी है, इहदे च बहुत वड्डे वड्डे लीडर है दूसरे लीडर सियाणे लीडर है, लेकिन जे साडी हाई कमांड ने उन्होंने शामिल करन दा फैसला कीता नैचुरली हर बंदे दी अपनी थां हुंदी है अपनी पोजिशन अपना रोल हुंदा हैगा, असी वेलकम करांगे जे साडी पार्टी ने फैसला कीता। देखो मेरी गल सुनो, तुसीं दो लीडर नाल एक तां नैशनल लैवल दे साडे लीडर राहुल गांधी जी कोल जो कहा कैप्टन साहब दा सुखपाल खहरे ने आ कही है, तो जवाब तो सुखपाल खहरे ही दे सकदा ना कि जो उहने उह गल कही तां अज की कहिंदा उह, मैं इहदा जवाब नहीं दे सकदी, सुखपाल खहरा दे सकदा साडी पार्टी जिहड़े शामिल करना चाहुंदे आ उह दे सकदे हैगे ने, ते जां जे मैं समझदी हाँ कि बड़ी वारी बंदा गुस्से च आया होर आया बड़ा कुछ हो जांदा है, अपने घरां च वी देखदे आ तुसीं वी सारे परिवार च देखदे हो गुस्से च आए बच्चे बोल जांदे कई वारी, जे अपना सुभाअ दा भुल्लिआ कोई शाम नूं घरे आउंदा है तां उहनूं कहिंदे आ ना भुल्लिआ नहीं मंनदे। देखो मेरी जिहड़ी भी इस बारे जिवें तुसीं गल कीती है हाईकमांड नूं असीं हमेशा मन्निया, मैं सीएम रहण तों बाद जे डिप्टी सीएम बनी किसी कीमत ते मेरा मन नहीं सी ना, मैं तोड़ के जवाब दे आई सी कि मैं नहीं बनना, प्रमोशन हर एक की होंदी है डिमोशन नहीं कोई लैंदा हुंदा, अपनी पार्टी लई मैनूं जदों मैडम ने उस वक्त कहा कि मैं चाहती हूँ मेरे लिए तो मैं एक्सैप्ट किया, उस वक्त पार्टी का हर हुक्म असीं मन्निया, जे मैनूं उस वक्त सत्त दे विच वी सारिआं तों बाद मैनूं दित्ता बराड़ तों बाद मैनूं मौका दित्ता औखे समय च मैं मन्निया, अज जो पार्टी फैसला करूगी मैं वो मनूंगी चाहे वह किसी बारे हो मेरे बारे हो किसी बारे हो, इस दा नहीं मैं ही कहना तैयार तो कौन नहीं तैयार, मैंने पुछ के दसो सारे एमएलए को एवरीबॉडी इज़ रेडी, लेकिन ये प्रोरोगेटिव हाईकमांड का कि वो समझते हैं जिहो जी सिचुएशन होंगी है प्रेजेंट सिचुएशन कि भार पाते हर बंदा रेडी होगा।
नहीं मैं ही कहनी जे विधायक कह रहे हैं जिवें तुसीं कहिंदे हो ये विधायक कमेटी को भी मिलते आए है मिल के आए है कि नैचुरली जे कोई यह जी गल होगी तो साड़ी कमेटी वो बारे सोचूगी नहीं मैं समझती हैगी कि मैं इस उत्ते पब्लिक के कुछ कह अज जो कि निक ऑफ द टाइम जिदे मेरी नहीं मेरी गल सुनो आके अजे तो द केस इज अंडर कॉन्सीडरेशन ये सारिया गल् जीया गई वो हाईकमांड सुनती है वह किनिया को उन्होंने सही ने किनिया ठीक ने किनिया ठीक हो सकदियां ने अजे तो यह मौका समा पैगा सत्त महीने पे ने लेकिन मुकदी गल मैं कहनी हाँ थोड़े सामने है सारिया पार्टियां का सफाया होगा तो साढ़े कांग्रेस पार्टी की सरकार बननी है किसकी लीडरशिप किमें की कुछ हैगा ये सारा जोड़ा है अपना हाईकमांड का प्रोरोगेटिव है जिसे मुद्दे तो रखे वो मुताबिक वो लड़नगे की वह क्या जा सकता अल्टरनेटिव किस तरह हो सकता है सारा कुछ अज मेरे कल सीएम साहब मिलने गए हाँ जी उस समय की घटना तो अज के समय की घटना बहुत जमीन समान का अंतर है उदो हालात पंजाब के यहोजे नहीं जो जे अज है अज दिल्ली की मार भी पै रही है करोने की मार भी पै रही है ठीक है उस वक्त जिम्मे असं कहने कि असी बदलाव ज कुछ इशू से जोड़े नॉर्मल सिचुएशन असं समझते ठीक हो जाने चाहिए है मेरे इशू जोड़े है कई बार मेरा मन करता हों मैं सारे कर कई थोड़ू जिन्ना क इनफोरमेशन हो तुम उही कहना है कि निजी पास निजी नहीं मैं हमेशा जो कोई टकरा ज होया मेरा पार्टी ले पार्टी की शाख ली तो पार्टी की लीडरशिप के कारण करके होया उदो वक्रे हालात से अज वक्रे हालात है उदो आ साढ़े सामने आ दो साल के गैप वाली गलों से प्रायोरिटियां नहीं सी बनिया तुसी अपना कुछ कर रहे सी सवाल इधरों मेरा ख्याल मैं कहनी हाँ कि हाई कमांड सुनने तो बाद जो फैसला करूगी मैं पूरा भरोसा है कि वह सारा कुछ देख के वाच करके सारे सलाह ना करेंगे जो हाईकमांड फैसला करूंगे उस सारे बना जिसनों भी हाईकमांड फैसला करूगी चाहे वह कोई भी हो ए बी सी डी उन्होंने पूरी तरह रजिंद्र कौर पठल मनूगी क्योंकि मैं एक वादा किया हो जी पांच साल की टर्म है अकाली दल ने साडा खजाना लुटिया अकाली दल ने पंजाब के जो लोग ने इन्हों नशा च पाता अकाली दल ने बहुत बेअदबियां कराइया इस सिचुएशन मैं एक वादा किया कि मैं पूरी तरह नाल अपना सरकार जिते मेरी मदद चाहूगी मैं मदद करूँगी मैं किसी लड़ाई झंझट च नहीं पैना मैं वो वादा पूरा कर रही हूँ ठीक है लेकिन दूजे पास यह हैगा कि यह सिचुएशन में जो जस्टिफिकेशन बनती है मैं कोई एवें नहीं बना रही जस्टिफिकेशन कि आ चीज़ा नहीं हुई आ नहीं हुई तो मैं रीजनिंग दिते है थोड़े सामने हर चीज़ का सामने रीजन होंगे है सो इसलिए आई एम वेरी होपफुल कि असी अपने मैदान जाने तो पहल आ जिहड़ियां सारियां उठियां गल्लां ने इन्हां नूं ठीक कर लवांगे साडी पार्टी ठीक कर लू हाई कमांड ते ठीक हो के क्योंकि अज पंजाब नूं जे बचा सकदा है तां कांग्रेस ही बचा सकदी है कांग्रेस बचाओ ते उह तां देखो हमेशा ही आपां समझदे हां घट हुंदा है लेकिन उहनूं स्पीड अप करना कितें नॉर्मल चलना कितें आपां तुर के उत्थे जा सकदे हां कितें भज के जा सकदे हां देखो प्रगट सिंह एक चोटी का जिवें आपां कहिंदे ना स्पोर्ट्समैन रहा है विदाग इंसान है अच्छी व्यक्तिगत उहदी सोच हैगी सारा कुछ है जे उहनां नूं कुछ इस तरह की गल हुई है लेकिन दूसरे पास जिते उहनां दा पढ़िया जो सुनिया दूजे पास मैं यही कहा जिन्हां ते उहनां ने एलीगेशन लाए भी ऐसी कोई है ही नहीं गल लेकिन जे कोई इहो जी गल हो तां उहनां ने जाके रखी होनी है पार्टी सामने पार्टी वेरीफाई करूगी कल्ला यही तो नहीं कि पंजाब सरकार राही वेरीफाई करना हुंदा है बड़ियां एजेंसियां हुंदियां साडी हाईकमांड जिहड़ी बड़ी श्रूड गिणी जाती है खड़गे जी ने सारे ने वो इन्हों वेरीफाई करे देख के जे किसी ने सीएम ऑफिस के अपना पावर मिसयूज की हो नैचुरली सीएम भी नहीं चंगा समझे पार्टी भी नहीं चंगा समझूगी असं कोई भी नहीं समझा चंगा उसमें दिस इज नॉट द वे निक्का जिहा जे परिवार दो बंदिआं दा वो की लड़ूगा साडा वड्डा परिवार है इहदे विच चलदे रहिंदे आ भांडे खड़कदे रहिंदे आ निक्कियां मोटियां गल्लां परिवारक हुंदियां रहिंदियां परिवार च ही हल हो जाणगीआं
ਇਹ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨੌਕਰੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋਰ ਵੀ ਦੇਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸੀ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਸ ਕਲਾਸ ਅਤੇ ਕਿਸ ਕੈਟਾਗਰੀ ਕਾਰਨ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜੇ ਟੈਰਿਸਟ ਵਿਕਟਮ ਸੀ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਵੇਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੰਮ, ਅਕਾਲੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਜਿਹੜਾ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਸਾਡਾ SC MLA ਸੀ, ਉਹ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਉਹਦਾ ਬਾਪ ਆਇਆ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਚਾਹ ਕੁਛ ਮਹੀਨੇ ਹੋਏ ਸੀ ਵਿਆਹ ਹੋਏ ਨੂੰ, MA ਪੜ੍ਹੀ ਵੀ ਸੀ, ਉਹ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸਿੱਧੀ ਫਿਰ ਨਾਇਬ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਲਾਇਆ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਵਿਦਡਰਾ ਕਰਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਮਿਸ਼ਨ 'ਚੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਟੈਰਿਸਟ ਵਿਕਟਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅੱਤਵਾਦ ਦੀ ਅੱਗ ਭੋਗ ਕੇ ਘਰ ਉੱਜੜਿਆ। ਇਹ ਚਾਹੇ ਬਿਆਨ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਵਾਜਬਿਆਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਾਂਡੇ ਜੀ ਦਾ ਮੁੰਡਾ, ਸਾਰੇ ਟੈਰਿਸਟ ਵਿਕਟਮ ਨੇ, ਇਸ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਾਕੀ ਜਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਓਕੇ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ।